नहीं नहीं, दाना डालता हूँ, आ जाता है ये। हैं? दाना डालता हूँ, 3-4 और भी हैं। अच्छा। हाँ, इसका नाम पप्पू रखा है मैंने। और ये जो नीचे घूम रहे हैं? वो नहीं, वो दूसरा है, वो दूसरी काइंड है। ये वाला जो है ना, कौन चाहिए? हाँ ये जूते को सबसे उठाने बड़ा है, ये पप्पू नाम है इसका। जूते चिंटू दोनों। बाहर गया है अभी। ये देख रहे हैं कैसा, आप देख रहे हैं इसको? हाँ। ये जो है ना ऑस्ट्रेलियन ब्रीड है, यहाँ की नहीं है। अच्छा। वहाँ से उड़ के आया था मेरे पास, ने बोला ऑस्ट्रेलिया का हूँ मैं। मैंने कहा चलो ठीक है, आ जाओ।